अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर वाफियात होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डरागादी खां से। सबसे पहले मैं अपने दोस्तों का भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मेरे दोस्त एक काफ़ी दिन के बाद ना मैं आपको बहुत नायाब क्वालिटी की मैं आपको लाट आपको दिखा रहा हूँ वो मेरे दोस्त, और बहुत ही ज़बरदस्त लाट है। इंशाल्लाह आपका दिल खुश होगा। इंशाल्लाह जो लाट मैं आपको ये दिखा रहा हूँ ना, वैसे मैं आपको बैक कैमरे से भी दिखाऊंगा। अगले कैमरे का थोड़ा रिजल्ट सही नहीं होता, बैक कैमरे से मैं आपको चला फिरा के दिखाऊंगा। जो ये नस्लें जो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ ना, ये हैं टापरी मारखोर। टापरी मारखोर अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त नस्ल में आपको दिखा रहा हूँ। ये जो ना ज़्यादा सिंध में पाई जाती है, ये ज़्यादा सिंध में पाई जाती है मेरे दोस्त। और ये नस्ल जो है मैं आपको ये बताता चलूँ मेरे दोस्त, ये है पूरा पाकिस्तान में, और नस्ल जो है ना ये कामयाब है, ज़्यादा बेहतर है मेरे दोस्त। जो नया आदमी और नया कारोबार और बिज़नेस करता है ना, उनके लिए ये ज़्यादा जो है ना बेस्ट है। क्योंकि मेरे दोस्त अगर आप पहली बार काम और कारोबार करना चाहते हैं ना, आपके लिए ज़बरदस्त है। क्योंकि ये हॉट होती है और मौसम के लिहाज भी सही होती है। जहाँ भी आप पूरा पाकिस्तान में इनको रखना चाहते हैं, आप बेफिक्र होकर आप इनको रख सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। मतलब ये बच्चों के लिहाज पे आती है ना, साल में 2 बार बच्चे देती है, 6 माह में 1 बार बच्चे देती है। 2 3 4 एक बच्चा नहीं देती, 2 3 4 इसकी ज़्यादा तादाद होती है, 3 भी देती है, 4 भी देती है। क्योंकि रेट भी बहुत मुनासिब है भी सस्ते, लेकिन ऑल पूरा पाकिस्तान में जहाँ भी रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात कोई दिक्कत नहीं है। इनको मेरे दोस्त जैसा भी हल्के से हल्का चारा आप डालें, बेफिक्र होकर आप डाल सकते हैं। अगर आप इनको सब्ज़ चारा डालें या तूरी भूसा डालें, वो भी आप बेफिक्र होकर आप डाल सकते हैं। और मेरे दोस्त इनकी ये जो उम्र जो है ना, मैं तो पहला सुबह दूसरा सुबह में है, कोई इसमें बूढ़ी नहीं है। टोटल 8 नागें, एक इसमें मेल है, बाकी तमाम के तमाम फीमेल है प्रेग्नेंट। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त बकरियाँ। जो मेरा दोस्त लेना चाहता है ना, मुझे कॉल करे। हैं भी सब की सब अल्हम्दुलिल्लाह वाइट और अच्छी क्वालिटी वाली है। मार्क और मेरे क्रॉस यही होते हैं, वाइट मेरे दोस्त बहुत कम पाई जाती है, क्योंकि ये जो नस्ल है ना ये बहुत ही कम नस्ल है। लेकिन आप जितना जल्दी हो सके मुझे कॉल करें, इंशाल्लाह मैं अपने दोस्तों को इंतहाई और मुनासिब आपको देने वाला हूँ। और ठीक है, मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ, आप बैक कैमरे से आप मजा लें। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह को फॉर्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारे सब्सक्राइबर बने, साथ घंटे के शंख को प्रेस करें, मज़ेदार वीडियो में अपने दोस्तों को। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ना आपको बैक कैमरे से आपको ये दिखा रहा हूँ टापरी और मारखोर, और चीज़ें आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह। और बकरा जो इसमें आ रहा है ना वो गोल्डन कलर में आ रहा है, बाकी और जो बकरियां हैं ना वो बिल्कुल वाइट आ रही हैं माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त है। ऊपर की तरफ इनके सींग हैं माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी वाली है। ये मेरे दोस्त मैं ये भी आपको बता दूँ, ये या किसी आदमी को कोई हो छोटा बच्चा भी इनके साथ हो ना, ये कुछ भी नहीं कहते, मारते नहीं है ये सिंह। एक ऐसे शरीफ एक माशाल्लाह ये नस्ल है, कुछ भी नहीं कहते, एक दूसरे के साथ लड़ते नहीं है, ना किसी को मारती हैं माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त बकरियां आप अगर रखना चाहते हैं आपके लिए ज़बरदस्त है। क्योंकि मेरे दोस्त ये साल में 2 बार बच्चे देते हैं, 6 माह में 1 बार बच्चे देते हैं, 2 3 4 बच्चे देने वाले अल्हम्दुलिल्लाह बकरियां, बहुत ही प्यारी बकरियां हैं। और लोकेशन डेरा गादी खान है, जामपुर रोड, पुलचिरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, ये मेरी लोकेशन है। ऊपर मेरा नंबर मौजूदा स्क्रीन पर, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। अगर मेरे दोस्त आप कार्गो करवाना चाहते हैं, मैं ऑल पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी कर सकता हूँ। खुद आना चाहते हैं, अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम, आप खुद भी आ सकते हैं। आज जो मैं रेट आपको देने वाला हूँ मेरे दोस्त, पूरा पाकिस्तान में जब कोई गोट फार्म में आपको जब मंडी पे ऐसे रेट आपको नहीं मिलेंगे। और ये बकरियां आप देखें चलती फिरती भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, और चीज़ें आपके सामने। और जो मैं रेट होता है मेरे दोस्त मैं आपको बता दूँ, 5000 पर हेड में आपको बकरियाँ सस्ती देता हूँ। अगर इसमें लाट में उठाना चाहते हैं, लाट के हिसाब से आपको एक रेट मिलेगा। अगर कहते हैं यार यूसुफ भाई हमें 2 या 4 चाहिए आपको, अगर ना उनका रेट में अलग होगा, एक नहीं होगा, उनका स्क्रीनशॉट लेके मुझे सेंड करना, फिर उसी के मुताबिक मैं आपको रेट दे दूँगा।
और चीज़ें आप ये देख लें मेरे दोस्त, बहुत ही ज़बरदस्त हैं और अच्छी क्वालिटी वाले मेरे दोस्त हैं। ऐसे कोई गोल्ड फार्म वाले के पास होते नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज़ की मैं आपको नई की नई अपडेट आपको दिखाता हूँ, हर रोज़ की नई लाटें आपको दिखाता हूँ। इंशाल्लाह आप दोस्तों के फ़ायदे के लिए आपको दिखाता हूँ। अगर आपके पास चरांद वगैरह भी है, चरांद भी करवा सकते हैं। अगर आपके पास तूड़ी भौसे, आप उस तूड़ी भौसे भी आप पाल सकते हैं बेफिक्र होके। ये भी मैं मेरे दोस्त काफ़ी दोस्त की रिक्वेस्ट है, यार यूसुफ भाई हमें टापरी मारखोर बकरी दिखाएं। लेकिन वैसे कि अगर मैं आपको ज़्यादा लाटें आपको दिखाता हूँ और ज़्यादा बकरियों को दिखाता हूँ, बकरेजा और 20 की 50 की 40 की मैं दिखाता हूँ। आज मैं सिर्फ आपको 8 नग दिखा दिए, वो भी सिर्फ आप दोस्तों की फरमाइश की लाटें मैंने आपको दिखा दिए हैं। चीज़ें आप ये देख लें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। सब के सब अल्हम्दुलिल्लाह हैं भी प्रेग्नेंट बकरियाँ। और प्रेग्नेंट टाइम मैं आपको जो रेट आपको देने वाला हूँ, आपकी सोच से भी ज़्यादा आपको मुनासिब आपको देने वाला हूँ। चीज़ें आप ये देख रहे हैं डब्बल हड्डी में एक्टिव है, मोटी ताज़ी, इसमें कोई बकरी इसमें ऐब नुक्स वाली नहीं है। ऐब नुक्स से अल्हम्दुलिल्लाह तमाम के तमाम जो है जानवर जो है ना पा गए। और ये देखें बकरियाँ पहले सुबह में दूसरे सुबह में आ रही है, कोई इसमें बूढ़ी बकरी भी नहीं है। चीज़ें आप ये देख लो। वैसे आपको जितना भी जानवर आपको चाहिए, 10 चाहिए, 20 चाहिए, 50 चाहिए, आपको उतना जानवर आपको मिल सकते हैं। जिस तरह की भी आपको क्वालिटी चाहिए उसी तरह की आपको क्वालिटी आपको मिलेगी। और ये आप बहुत ही ज़बरदस्त मैंने आपको दिखा दिया। इंशाल्लाह रेट भी इसी वीडियो में होगा, रेट के साथ होगी मेरी वीडियो। इंशाल्लाह रेट सुन के आप लाट की लाट आप उठा लेंगे। वैसे कल मेरे दोस्त मैं आता अपने दोस्तों को गुजारिश करता हूँ खुद आ जाए, ज़्यादा बेहतर है। अगर मेरे ऊपर इतबार भरोसा रखते हैं तो मैं आपको कार्गो भी कर सकता हूँ। कार्गो करने का यही तरीका होगा, पहले आप मुझे पेमेंट क्लियर करेंगे, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। और अगर आप 2022 की कुर्बानी का बकरों का सीज़न भी लगवाना चाहते हैं और बकरे भी हमारे पास है, हर तरह के हर कैटेगरी के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जानवर मौजूद हैं। विरासत से काम करें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब जानवर मिलेंगे। और मेरे दोस्त जितना भी पहले मैं आपको ऑलरेडी आपको जानवर दिखा चुका हूँ, वो अपने दोस्तों की, मेरे भाइयों की और सपोर्ट के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मैं तमाम के तमाम भी जानवर सेल हो गए हैं। और बकरियां आप ये देख लें मेरे दोस्त, बहुत ही ज़बरदस्त स्पेशल बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही प्यारी बकरियां, आउट क्लास ब्रीड है। अगर ऐसी चीज़ अगर लेनी है तो मुझे लाजमी कॉल करें। अगर आप इससे अलावा अगर 2022 की कुर्बानी के लिए बकरी लेना चाहें, जहाँ बकरियाँ लेना चाहें, अबलग, बीतल, नागरा, किसी भी नस्ल के लिए लेना चाहते हैं ना बकरियाँ ना, आप मुझे कॉल करें। इंशाल्लाह आपको बिस्मिल्लाह को फर्म के आपको बहुत मुनासिब आप जानवर मिलेंगे। मैं आपको बता दूं मेरे दोस्त, मैं जो रेट देता हूँ ना, आप पूरा मंडी और पूरा पाकिस्तान गोट फार्म घूम लें, आपको ऐसा रेट कहीं गोट फार्म वाला नहीं देगा। क्योंकि मैं आपको जितना भी मेरा रेट होता है 5000 आपको पर हेड में आपको सस्ता देता हूँ। जब बिस्मिल्लाह को फार्म पे आप आएंगे ना मेरे, कहीं गोट फार्म की आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और बकरियां आप ये देख रहे हैं मेरे दोस्त, बहुत ही ज़बरदस्त है। जो मेरा दोस्त मुझे पहले कॉल करेगा उसी के साथ मैं डील करूंगा। रेट भी बहुत मुनासिब है, चीज़ें भी बहुत ही ज़बरदस्त है। और मेरे दोस्त ये मैं आपको बता दूं, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें कितना टाइम की पुराना चाहे, कम से कम कितना की है, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे दोस्त 4 महीने के, कम से कम ही है कि 2 महीने 2.5 महीने तक है। लेकिन जब मैं आपको रेट देने वाला हूँ ना, इंशाल्लाह आपका दिल खुश होगा। ऐसा रेट आपको कोई भी नहीं देगा। ठीक है मेरे दोस्त, मैं आपको रेट बता रहा हूँ, इनका रेट होगा सिर्फ बहुत मुनासिब होगा। अगर लाट के हिसाब से उठाएं एक ही रेट होगा, अगर अलग अलग है उनका रेट अलग होगा, एक ही नहीं होगा। दूर से मुझे बना के दिखा रहा हूँ, दूर से मुझे बनाने का मकसद होता है इसमें जानवर जो है ना सही तरह से कंफर्म और नज़र आ जाते हैं। इनका जो रेट है मेरे दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ 21,500 के हिसाब से। अगर लाट के हिसाब से लें 21,500 के हिसाब से 7 बकरियाँ और 1 बकरा है, टोटल 8 नग अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है मेरे दोस्त, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह को फार्म सब्सक्राइब नहीं किया, आप सब्सक्राइब करें, हमारा सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करें तो मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, और हमें दी गई इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।